आज का हमारा जो टॉपिक है हार्ट साउंड है। हार्ट के दो साउंड होते हैं, जो S1 एंड S2 साउंड। ये किसके नतीजे में होते हैं? जो हमारा हेवी वॉल्स होते हैं उनके क्लियर के नतीजे में जो S1 साउंड आता है, जिसको हम लब भी बोलते हैं। ओके, तो ये कैसे आता है? जैसे ही हमारी क्या होती है, जैसे ही हमारा मैक्सिमम इंजेक्शन बेस होता है, मतलब क्या कहती है मैक्सिमम इंजेक्शन बेस, मतलब मैक्सिमम फ्लो ऑफ द ब्लड कहाँ जाएगा? ठीक है, एरोटा के अंदर जाएगा। ठीक है, इसके नतीजे में क्या होगा? तो ये बार होते हैं बैक फ्लो ऑफ द ब्लड। जैसे ये ब्लड क्या करेगा, बैक फ्लो करने की कोशिश करेगा, तो ये अपोजिट फोर्स लगाएगा यहाँ पे एवी वाल्व या एक्विवेलेंट वाल्व, जिसको हम ट्राइकस्पिड या बाइकस्पिड वाल्व भी बोलते हैं। ठीक है, ये क्या करेंगे, बंद हो जाएंगे इसके नतीजे में। तो ये जो साउंड सुनाई देगा, ये क्या कौन सा साउंड होगा? S1 या लब साउंड। और जो दूसरा साउंड होता है वो होता है S2 साउंड। वो किसके नतीजे में होता है? वो एरोटिक जो वाल होते हैं और पल्मोनरी वाल होते हैं, इनके क्लोयर के नतीजे में आता है। यहाँ हम उनको सेमिन्यूलर वाल के क्लोयर के नतीजे में आता है। कैसे आता है? जब ये सेमिन्यूलर वाल क्या करते हैं, क्लोज करते हैं। कैसे करते हैं? जब आफ्टर वेंट्रिकुलर सिस्टोल, जैसे ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा ना, जैसे क्या करेगा, वेंट्रिकल मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्ट करता है। ठीक है, मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्ट करके क्या करता है, उसके नतीजे में एक जो आवाज आता है, उसके नतीजे में कौन सा आवाज आएगा? S2 साउंड। क्योंकि जो ये वाल होंगे आफ्टर दैट, मतलब क्या होगा, आफ्टर दैट जब ये रिलैक्स होने की कोशिश करेगा तो ये क्या होगा, तो ये जो वाल होते हैं ब्लड फ्लो होगा, तो इसको अपोजिट फोर्स लगाएगा तो ये क्या होंगे, क्लोज हो जाएंगे ये वाल। ओके, ये वाल क्या होंगे, क्लोज हो जाएंगे। तो ये जो क्लोज होंगे इनका एक साउंड आता है, वो कौन सा साउंड आएगा? शाबाश, S2 साउंड। ओके, जिसको हम लब भी बोलते हैं, लब एंड डब। पहला साउंड लब बोलेंगे, तो दूसरा साउंड कौन सा बोलेंगे? डब साउंड। ओके, तो S3 साउंड क्या होता है? जस्ट इसको हम यहाँ मर्मर साउंड या एबनॉर्मल हार्ट साउंड भी बोलते हैं। ये किसके नतीजे में आता है? जब हमारा जो हार्ट क्या करता है, यहाँ जो हार्ट क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है और रिलैक्स करता है। इसके नतीजे में जब हार्ट के अंदर ही एबनॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई देता है, जो किसके नतीजे में होता है? जब कोई रेजिस्टेंस या जो एक्सेसिव रेजिस्टेंस आ जाए ब्लड फ्लो के अंदर, या ब्लड फ्लो के नतीजे होता है उसके अंदर क्या आ जाए, जो चेंबर होते हैं उनके अंदर क्या आ जाए, एक्सेसिव टर्बुलेंस आ जाए। टर्बुलेंस मींस है कोई रुकावट आ जाए ब्लड फ्लो के अंदर। ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे? S3 साउंड। मतलब है अगर एबनॉर्मल हार्ट साउंड आ जाएगा, इसके नतीजे में रिजल्ट ऑफ एक्सेसिव टर्बुलेंस ऑफ ब्लड फ्लो इन द हार्ट चेंबर। जब कोई एक्सेसिव रुकावट आ जाती है तो ये S3 साउंड सुनाई देता है। ठीक है, ये हमारा नॉर्मल हार्ट साउंड नहीं है। नॉर्मल हार्ट साउंड कितने होते हैं? S1 एंड S2। अगर ये मर्मर साउंड सुनाई दे तो मतलब इंटरनल कोई, मतलब हार्ट के अंदर एनोमलीज आ गई है, कोई मतलब वाल्व के अंदर कुछ मतलब उनकी थिकनिंग हो गई है, या उसके अंदर कोई एबनॉर्मलिटी आ गई है। ओके, थैंक यू।